Assalamu alaikum, dear students. The title of our course is Fundamental Physical Chemistry. So in this semester we will cover different chapters under Fundamental Physical Chemistry. The first chapter we are going to discuss is Quantum Mechanics. तो इससे पहले कि हम Quantum Mechanics की को डीपली स्टडी करें, हमें ये देखना होगा व्हाई वी नीड क्वांटम मैकेनिक्स. सो द बेसिक्स ऑफ काइनेटिक मॉलिक्यूलर थ्योरी दैट इज केएमटी. केएमटी डील्स विद नेचर ऑफ मॉलिक्यूल्स एंड बिहेवियर ऑफ मॉलिक्यूल्स दैट इज काइनेटिक मॉलिक्यूलर थ्योरी ऑफ गैसेस. दिस विल प्रोवाइड अस इंफॉर्मेशन अबाउट नेचर ऑफ मॉलिक्यूल and behavior of molecules of gases, and this results from external view of molecule. यानी इसका मतलब ये है कि kinetic molecular theory हमें nature of molecule और behavior of molecules के मतलब बताती है, और actually ये information हमें मिलती है जब हम molecules को externally study करते हैं. तो kinetic molecular theory जो है ये हमें मॉलिक्यूल्स की या एटम्स की इंटरनल स्ट्रक्चर के मुतालिक कुछ नहीं बता पाती. जबकि जो बेटर अंडरस्टैंडिंग है फिजिकल केमिस्ट्री की, वो उस वक़्त पॉसिबल हो सकती है व्हेन वी नो द इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ मॉलिक्यूल्स और एटम्स. सो इन ऑर्डर टू नो द इंटरनल स्ट्रक्चर वी हैव टू गो थ्रू क्वांटम मैकेनिक्स. व्हाई वी नीड इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ मॉलिक्यूल्स और एटम्स. एक्चुअली physical and chemical properties, these are related to internal structure. So if we need physical and chemical properties, then we need the internal structure, and kinetic molecular theory, it cannot provide us information about the internal structure of atoms or molecules. So in order to determine the internal structure, we have to go for quantum mechanics. And before we go deeply to quantum mechanics, we should go through actually first the different theories which have proven our way towards quantum mechanics. So the first thing we know about quantum mechanics is the interaction of light radiations with matter. That is how light or radiations, they interact with matter, and when light or radiations they interact with matter, they will provide us information about internal structure, and by mean of internal structure we will then get information about physical and chemical properties of matter. So how light or radiations can interact with matter, there are different phenomena by which light or radiation can interact with matter. So what is we meant by matter? Matter actually is the any material which is present on earth. यानी कोई भी जो material है, मादी चीज़ है, उसको हम matter कहेंगे. और जो smallest particle है matter का, उसको हम atom consider कर सकते हैं. We can just consider it actually because we know that atom is further composed into subatomic particles, and more than 100 subatomic particles have been discovered so far. But for the purpose of quantum mechanics, we will deal only with electrons, protons and neutrons. So actually what will happen in the interaction of light or radiation with matter, that is light or radiations, they will interact with matter, and then they will most probably they will disturb the electronic clouds, right? Actually
the energy which we will be dealing in this range, that is in electromagnetic spectrum, this can disturb only electronic cloud, right? So this can disturb only the electronic clouds, and this will not interfere with this positive charge, I mean nucleus. So why I have written here like light and radiation, or what is the difference between light and radiation? Actually, electromagnetic spectrum we can commonly call the radiations or wavelength constituting electromagnetic spectrum as radiations, but particularly the radiation range or the wavelength range of 400 to 800 nanometer we will call it as light. So I mean to say ke aisi radiations jinki wavelength 400 se 800 nanometer hogi aur wo matter ke sath interact karegi to electromagnetic spectrum ke is particular region ko which is 400 to 800 nanometer isko hum light kahenge. और ये लाइट जो है एक्चुअली ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम का ये विजिबल रीजन है, जबकि इसके ऊपर यानी एक्स रेज, यूवी रेडिएशंस, आईआर रेडिएशंस एंड रेडियो वेव्स, दे विल कम अंडर रेडिएशंस, यानी इनकी वेवलेंथ अगर एक्स रेज, यूवी, आईआर या रेडियो वेव्स की वेवलेंथ रेंज में अगर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मैटर के साथ वो वाली रेडिएशंस इंटरेक्ट करें तो उनको रेडिएशंस कहेंगे, और अगर 400 से 800 नैनोमीटर जो कि विजिबल रीजन है, अगर ये वाली रेडिएशंस मैटर के साथ इंटरेक्ट करें तो इसको हम लाइट कहेंगे. दूसरे लफ्ज़ों में ये जो लाइट वाली रेडिएशंस हैं ये रेडिएशंस के अंडर आएंगी, ठीक है. जबकि अगर हम 400 से 800 नैनोमीटर है तो ये रेडिएशंस के अंडर आएगा, ठीक है. लेकिन जैसे एक्स रेज हैं या यूवी है या आईआर है या रेडियो वेव्स है, इसको हम लाइट यानी इस रीजन के अंडर स्टडी नहीं कर सकेंगे. सो दीज आर टू डिफरेंट फिनोमेना विच आर पर्टिकुलरली यूज्ड, एंड आई थिंक दैट यू ऑल पीपल शुड नो अबाउट दिस. सो दिस वाज अ प्रिलिमिनरी इंट्रोडक्शन दैट व्हाई वी नीड क्वांटम मैकेनिक्स. अब हम इसकी हिस्ट्री की तरफ ज़रा चलते हैं कि क्वांटम मैकेनिक्स जो है इसकी डेवलपमेंट जो है किस तरह से हुई. तो फर्स्टली क्या था कि इन 1690 में हाइजेंस ने ये सजेस्ट किया कि लाइट ट्रेवल्स इन वेव्स, लाइट ट्रेवल्स इन द फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स. सो हियर आई हैव ड्रॉन अ वेरी सिंपल वेव, एंड हियर यू कैन सी दिस इज़ द क्रेस्ट ऑफ द वेव एंड दिस इज़ द ट्रफ ऑफ this wave, and the distance between two adjacent crests or the distance between two adjacent troughs we will labeled it with lambda, that is wavelength. So Huygens ने ये suggest किया कि light जो है वो waves की सूरत में travel करती है, और इस wave के दो components हैं, एक इसका magnetic component है और एक इसका electric component होता है. और ये जो electric और magnetic components हैं दे आर नॉट ओनली परपेंडिकुलर टू ईच अदर बट ऑल्सो परपेंडिकुलर टू द डायरेक्शन ऑफ प्रोपिगेशन ऑफ वेव. डायरेक्शन ऑफ प्रोपिगेशन का मतलब या मीडियम ऑफ प्रोपिगेशन मीन के जिस मीडियम में लाइट या जिस डायरेक्शन में लाइट ट्रैवल करती है. अच्छा, तो ये जो लाइट की ट्रैवलिंग है इसकी प्रोपिगेशन के लिए हमें किसी ना किसी मीडियम की ज़रूरत होती है, जैसा कि हमें एयर पार्टिकल्स की, फॉर एग्ज़ाम्पल ये जो एटमॉस्फेयर है इसमें हमें हवा की ज़रूरत होगी लाइट रेडिएशंस को की प्रोपिगेशन के लिए. अच्छा, तो ये जो ये वाली जो थ्योरी थी जो हाइजेंस ने सजेस्ट की 1690 में कि लाइट जो है वो ट्रैवल करती है इन द फॉर्म ऑफ वेव्स, इसको डिफरेंट लाइट के जो फिनोमेना है उसकी मदद से इसको प्रूफ किया गया. और वो जो फिनोमेना है ये रिफ्लेक्शन है, रिफ्रैक्शन है, इंटरफेरेंस है एंड डायफ्रैक्शन. दीज आर द फिनोमेना विच वी हैव स्टडीड इन द प्रीवियस क्लासेस, एंड मैं यहाँ पर इन फिनोमेना को डिटेल में डिस्क्राइब नहीं करूँगी. और अगर आपको ये क्वेश्चन भी आया तो आपसे यही पूछा जाएगा कि जो डिफरेंट फिनोमेना लाइट की वेव नेचर को प्रूव करते हैं
तो उसके बारे में आपको सिंपली यू विल बी आस्क दैट राइट द नेम्स ऑफ फेनोमेना विच डिस्क्राइब दी वेव नेचर और विच प्रूव दी वेव नेचर ऑफ लाइट. लेकिन अगर आप इसको समझना चाहते हैं और आप भूल चुके हैं, सो यू जस्ट सिंपली गो टू द गूगल एंड टाइप लाइक रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन, इंटरफेरेंस एंड डिफ्रैक्शन एंड यू विल गेट यू नो बेसिक और प्रिलिमिनरी इंफॉर्मेशन अबाउट इट. और इफ देर इज़ एनी प्रॉब्लम इवन देन यू आर वेरी वेलकम टू कम टू मी एंड आस्क. ओके सो ये वाली थेरी जो है हाइजेंस ने 1690 में सजेस्ट की कि लाइट ट्रेवल करती है इन द फॉर्म ऑफ वेव्स और उनको विद पैसेज ऑफ टाइम इन फिनोमेना की वजह से इन फिनोमेना की मदद से प्रूव कर दिया गया कि लाइट वाकई जो है वो वेव्स की सूरत में ट्रेवल करती है. इसके बाद मैक्सवेल मैक्सवेल ने ये पोस्टुलेट किया दैट लाइट कॉन्सिस्टेड ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स और ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स जो हैं दीज आर प्रोड्यूस्ड बाय ऑसिलेटिंग मोशन ऑफ इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड्स एज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू. सो दिस वाज आल्सो वन ऑफ द पोस्टुलेट और यू कैन से कि ये एक डिफरेंट स्टेप्स थे क्वांटम मैकेनिक्स की तरफ जाने के. तो 1865 में फिर मैक्सवेल ने ये पोस्टुलेट किया अगेन कि लाइट जो है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स पे मुश्तमिल है और वेव्स जो हैं वो प्रोड्यूस होती हैं बाय ऑसिलेटिंग मोशन ऑफ इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड. सो बाय मीन ऑफ ऑसिलेटिंग वी मीन दैट रिदमिक मोशन दैट इज़ टू एंड फ्रो मोशन ऑफ इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड. ठीक है, यानी एक्चुअली इस वेव के अंदर जो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड जो हैं जो मैंने आपको कहा है दैट दीज आर परपेंडिकुलर टू ईच अदर, वो टू एंड फ्रो यानी आगे पीछे मूव करती हैं. लेकिन इवेंचुअली जो है मतलब वो ये वाले पॉइंट्स जो हैं मतलब ये जो वेव है डिफरेंट वेवलेंथ रीजन में, तो ये वेव इलेक्ट्रिक इसका इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक कंपोनेंट ये टू एंड फ्रो मूवमेंट है, यानी वो कभी आगे की तरफ या कभी पीछे की तरफ, बट दिस विल बी रिदमिकली लाइक इन दिस मैनर, राइट. और इवेंचुअली जो है वो आगे की तरफ, अगर उसको मीडियम ऑफ प्रोपेगेशन अवेलेबल है तो वो आगे की तरफ मूव करेगी. ठीक है, तो ये मैक्सवेल ने फिर ये पोस्टुलेट किया था कि लाइट जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड विच प्रोपेगेट. अब जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम है दिस आल्सो यू हैव स्टडीड इन डिटेल इन प्रीवियस क्लासेस, बट जस्ट फॉर द पर्पस ऑफ इंट्रो आई हैव गिवन द डिफरेंट रीजन्स विच आर वेरी यूजफुल इन ऑर्डर टू नो द इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ द मॉलिक्यूल. सो हेयर आर हेयर फॉर एग्जाम्पल आर एक्सरेज. एक्सरेज दीज आर वेरी एनर्जेटिक रेज, राइट. दीज आर यूज फॉर मेडिकल डायग्नोस्टिक पर्पसेज बाई मी यूवी विजिबल एंड आई आर रीजन. वी कैन यूज दीज रीजन फॉर दी इन डिफरेंट फॉर द इंफॉर्मेशन ऑफ डिफरेंट इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स. सो यू विल एक्चुअली स्टडी इन डिफरेंट अलाइंट कोर्सेज विच आर प्रेस्क्राइब्ड फॉर यू पीपल इन दिस सेमेस्टर, राइट. सो दीज आर डिफरेंट रीजन्स ऑफ द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम एंड दीज डिफरेंट रीजन्स दीज आर करेक्टराइज्ड बाई वेव लेंथ एज वेल एज दे आर ऑल्सो करेक्टराइज्ड बाई एनर्जी एज वेल एज फ्रिक्वेंसी. सो एनर्जी ऑफ दीज रीजन्स ऑफ दीज रेडिएशंस और फ्रिक्वेंसी और वेव लेंथ दीज आर इन्वर्सली रिलेटेड. सो अगर आपके पास एक ऐसी रेडिएशन है जिसकी वेवलेंथ जो है वो कम है, जैसे 400 से 800 नैनोमीटर, दिस इज़ एक्चुअली इंटरमीडिएट वेवलेंथ. फॉर एग्जांपल वी हैव एक्स रेज, सो दीज आर आल्सो कॉल्ड शॉर्ट रेज. वी कॉल देम एज शॉर्ट रेज क्योंकि इनकी एनर्जी तो बहुत ज़्यादा है लेकिन इनकी वेवलेंथ बहुत कम है. इसका मतलब ये है कि ये जो एक्स रेज हैं ये ज़्यादा दूर तक ट्रैवल नहीं कर सकती. इसकी बजाय ये जो रेडियो वेव्स हैं इनकी वेवलेंथ काफ़ी ज़्यादा होती है और इनकी एनर्जी बहुत कम होती है. और इसी वजह से क्या होता है कि जो रेडियो के सिग्नल्स हैं वो बहुत दूर तक सुने जा सकते हैं, जबकि टेलीविज़न जो है उसके लिए आपको तस्वीर का होना भी ज़रूरी है और उसके लिए जो रेडिएशंस रिक्वायर्ड होती हैं उनकी एनर्जी ज़्यादा होती है लेकिन उनकी वेवलेंथ कम होती है. इसलिए टेलीविज़न के सिग्नल्स जहाँ पर नहीं जाते, रेडियो के सिग्नल्स जो हैं वहाँ पर जा सकते हैं.
ओके सो अप टिल नाउ वी हैव डिस्कस्ड इन डिटेल दी वेव नेचर ऑफ रेडिएशंस. फिर उसके बाद न्यूटन ने एक्चुअली बेसिकली सबसे पहले ये जो कार्पस्कुलर या पार्टिकल थ्योरी ऑफ लाइट पेश की थी, और जिसके मुताबिक जो है रेडिएशंस बजाय इसके एक वेव्स की सूरत में, बल्कि वो पार्टिकल्स या कार्पसल्स की सूरत में मूव करते हैं. ठीक है, रेडिएशंस जो हैं वो मूव करती हैं, और ये फिनोमेना जो कार्पस्कुलर या पार्टिकल थ्योरी ऑफ रेडिएशन को प्रूव करते हैं वो है फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट, ये कम्प्टन इफेक्ट है, और ये पेयर प्रोडक्शन है. तो ये जो तीन फिनोमेना हैं ये साबित करते हैं कि रेडिएशन जो है वो वेव्स की सूरत में नहीं बल्कि पार्टिकल की सूरत में मूव करते हैं. अब देखें ये सारे फिनोमेना जो हैं, अगेन फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट, कम्प्टन इफेक्ट, पेयर प्रोडक्शन, मैं इनकी डिटेल में नहीं जाऊंगी क्योंकि ये पिछली क्लासों में आप बहुत डिटेल से पढ़ चुके हैं. और फिर ये फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट भी, कम्प्टन इफेक्ट भी, और पेयर प्रोडक्शन भी, ये साबित करता है कि जब एक पार्टिकल फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रॉन मैटर से टकराता है तो दूसरा पार्टिकल, वो इलेक्ट्रॉन भी हो सकता है, न्यूट्रॉन भी हो सकता है, तो वो मैटर जो है इजेक्ट कर देता है. दिस इज़ यू नो वेरी शॉर्ट समरी ऑफ यू कैन से फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट. तो ये फिर जो थेरी है कार्पस्कुलर या पार्टिकल थेरी, वो ये कहती है कि लाइट जो है वो वेव्स की सूरत में नहीं बल्कि पार्टिकल्स की सूरत में मूव करती है. रेडिएशंस पार्टिकल की सूरत में ट्रैवल करती हैं, और ये वाले जो फिनोमेना हैं ये इस थ्योरी को प्रूव करते हैं. सो ये दोनों थ्योरीज जो हैं, यानी वेव थ्योरी, लाइट ट्रैवल्स इन द फॉर्म ऑफ वेव्स, और लाइट ट्रैवल्स इन द फॉर्म ऑफ पार्टिकल्स, द डिलेमा ऑफ बोथ दीज थ्योरीज, दीज आर सेटिस्फैक्ट्री टू सम एक्सटेंट, राइट. लेकिन अबाउट 200 ईयर्स इस बात के ऊपर डिस्कशन होती रही कि लाइट जो है वो वेव्स की सूरत में ट्रैवल करती है या पार्टिकल की सूरत में. तो तकरीबन जो है वो 200 साल तक ये डिस्कशन जो है चलती रही, अनटिल अबाउट मैक्स प्लैंक ने 19th सेंचुरी में जो है ये फंडामेंटल ये इक्वेशन है मैक्स प्लैंक थ्योरी, इसने 1900 सेंचुरी में पेश की, विच इज़ एक्चुअली दी ओरिजिन ऑफ क्वांटम मैकेनिक्स. तो उसने एक्चुअली क्या करा था, मैक्स प्लैंक ही वाज स्टडीड अबाउट अ ब्लैक बॉडी एक्सपेरिमेंट. अब ये ब्लैक बॉडी क्या है, ब्लैक बॉडी एक्चुअली ये ऐसा मटेरियल है जिसको हम ब्लैक बॉडी कह रहे हैं, यानी ब्लैक ये एक मेटालिक सर्विस है ब्लैक कलर की, और ब्लैक जो है ये सारी रेडिएशंस को, यानी ब्लैक कलर जो है दिस इज़ अ वेरी गुड एब्जॉर्बर, ब्लैक जो है बहुत अच्छा ये एक एब्जॉर्बर है. ठीक है, और ना सिर्फ ये कि ब्लैक कलर ये एक बहुत अच्छा एब्जॉर्बर है, दिस व्हेन इट इज़ हीटेड, जब आप ब्लैक किसी भी मेटालिक सरफेस को हीट करते हैं तो देन इट विल बिकम अ वेरी गुड रेडिएटर एज वेल. तो आम तौर पे जो नॉर्मल कलर्ड, यानी जो कलर्ड आप सब्सटेंसेस कह लें वो होते हैं, यानी अगर आपके पास कोई मेटालिक सरफेस है उसके ऊपर आप ब्लैक के अलावा कोई कलर कोट कर देते हैं और उसके ऊपर फिर लाइट रेडिएशंस आप डालते हैं, तो उससे क्या होगा कि कुछ रेडिएशंस जो हैं पॉसिबिलिटी है कि उस मटेरियल के अंदर एब्जॉर्ब हो जाएं, और कुछ रेडिएशंस जो हैं वो वापस पलट जाएं, और कुछ रेडिएशंस जो हैं वो ट्रांसमिट हो जाएं. लेकिन ये जो ब्लैक, अगर एक मेटालिक सरफेस है उसके ऊपर आप एक ब्लैक कलर कर दें और फिर उसके ऊपर आप रेडिएशंस, यानी डिफरेंट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस को उसके ऊपर डालें, तो ब्लैक कलर में ये टेंडेंसी है कि वो सारे का सारा उन रेडिएशंस को ये एब्जॉर्ब कर सकता है. इसी वजह से ये मतलब ये जो हम कहते हैं कि गर्मियों में वाइट कपड़ा जो है हम अपने सर के ऊपर, क्योंकि पाकिस्तान बेसिकली इंडो पाकिस्तान बहुत गर्म रीजन है, तो वाइट कपड़ा आमतौर पे वो जिसे पगड़ी कहते हैं वो सर के ऊपर लपेटा जाता है. तो उसकी रीज़न क्या है कि वाइट जो होता है वो सन की जो रेज पड़ी होती हैं वो उसको एब्जॉर्ब नहीं करता बल्कि सारी की सारी रेडिएशंस को वो रिफ्लेक्ट कर देता है, पीछे वो भेज देता है. जबकि इसीलिए गर्मियों में कहा जाता है कि लाइट कलर के कपड़े पहने, क्योंकि लाइट कलर्स जो हैं वो रेडिएशंस को एब्जॉर्ब नहीं करते बल्कि वो रिफ्लेक्ट कर देते हैं.
रहते हैं, लेकिन जो गहरे रंगों के या फिर ये जैसे हम ब्लैक की बात कर रहे हैं, तो ये क्या करेगा कि ये सारे के सारे कलर्स को एब्जॉर्ब करेगा। और फिर उसके बाद अगर हम इस ब्लैक मेटालिक सरफेस, ब्लैक कोटेड सरफेस को अगर हम हीट करेंगे, तो वो देन दिस विल बिकम अ वेरी गुड रेडिएटर एज वेल। तो ब्लैक बॉडी केमिस्ट्री में हम किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं, क्या आप एक कंटेनर को इमेजिन कर सकते हैं विच इज़ ब्लैक फ्रॉम इनसाइड, राइट, एंड हैविंग अ पिन होल इन इट। और वो पिन होल जो है, जब आप इस ब्लैक कंटेनर, ब्लैक मेटालिक कंटेनर है जिसको अंदर से ब्लैक कलर की कोटिंग की गई है, तो जब उसको आप हीट करेंगे तो उस पिन होल की मदद से जो रेडिएशंस वो अमिट करेगा, तो इस तरह से हम इसको तसव्वुर करेंगे कि ये ब्लैक बॉडी है विच इज़ अमिटिंग रेडिएशन। तो उस ब्लैक बॉडी की अमिटिंग पावर जो है, मैक्स प्लैंक ने ये स्टडी किया गया कि उसके उससे जो रेडिएशंस निकल रही थी उनकी एनर्जी काफ़ी ज़्यादा थी। तो फिर उसने क्या किया कि एनर्जी अमिटेड बाय अ हॉट ब्लैक बॉडी, उसने स्टडी किया इसको, वो वाली रेडिएशंस या एनर्जी जो ब्लैक बॉडी से अमिट हो रही थी, उसने उसको स्टडी किया एज अ फंक्शन ऑफ फ्रिक्वेंसी और वेवलेंथ ऑफ रेडिएशन। अच्छा, अब उसने ये भी देखा कि ब्लैक बॉडी रेडिएट्स कर रही थी एनर्जी को डिसकॉन्टीन्यूसली इन द फॉर्म ऑफ एनर्जी पैकेट्स विच ही कॉल्ड क्वांटा और फोटोन। तो अब उसने कहा कि ब्लैक बॉडी जो है वो एनर्जी, ये जो रेडिएशन हैं या ये जो एनर्जी है इसको वो वेव्स की सूरत में नहीं कर रही, बल्कि वो डिसकंटीन्यूसली उसको अमिट कर रही है। और वो जो डिसकंटीन्यूसली चूँकि अमिट कर रही थी, तो डिफरेंट फिर जो एनर्जी की रेडिएशन छोटे छोटे हिस्सों में जो अमिट हो रही थी, उसको उसने क्वांटा या फोटोन का नाम दिया। अगेन, व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन क्वांटा एंड फोटोन? तो अगर वो पैकेट्स ऑफ एनर्जी विजिबल रीजन में अमिट हो रहे हों, यानी वो पैकेट्स ऑफ एनर्जी अगर उनकी वेवलेंथ विजिबल रीजन में हो 400 से 800 नैनोमीटर, तो तब हम उन पैकेट्स या बंडल्स ऑफ एनर्जी को फोटोन का लफ्ज़ देंगे। और अगर वो विजिबल रीजन के अलावा दूसरे किसी हिस्से में अमिट होंगे, तो हम उनको क्वांटा का नाम देंगे, ठीक है। अच्छा, फॉर एग्ज़ाम्पल, अब यहाँ पे हम देखें जो मैक्स प्लैंक ने कहा है कि रेडिएशन अमिट होंगी इन द फॉर्म ऑफ पैकेट्स, एनर्जी पैकेट्स, तो उसकी एक्सप्लेनेशन के लिए मैंने ये एक बहुत सिंपल सी डायग्राम बनाई है। सो हियर वी हैव न्यूक्लियस, राइट, एंड देन दिस इज़ द ऑर्बिट नंबर वन विच इज़ रिप्रेजेंटेड बाय एन, राइट, एन इज़ वन, एंड हियर इट इज़ द ऑर्बिट नंबर टू एंड दिस इज़ रिप्रेजेंटेड बाय टू। This is the energy E1 which is associated with orbit number 1, and this is the energy E2 which is associated with orbit number 2. Now suppose that we have an electron which is present in orbit number 1 having energy E1, and if it wants to go to orbit number 2 having energy E2, then it must absorb difference of energy which is equal to delta E. यानी इसका मतलब यह है कि अगर एक इलेक्ट्रॉन जो कि ऑर्बिट नंबर 1 में है, जिसकी एनर्जी E1 है, और वो ऑर्बिट नंबर 2 में जाना चाहता है जिसकी एनर्जी E2 है, तो वो उसी सूरत में E1 से E2 में जंप करेगा जब वो डिफरेंस ऑफ एनर्जी डेल्टा ई एब्जॉर्ब करेगा। यानी अब इस इलेक्ट्रॉन के ऊपर डिफरेंट एनर्जी की रेडिएशंस पड़ रही हैं, और वो एनर्जी की रेडिएशन अगर तो कम है तो सवाल ही नहीं पैदा होता कि वो E1 से E2 में जाए, लेकिन अगर वो एनर्जी की जो वो रेडिएशन अगर उनकी एनर्जी डेल्टा E से ज़्यादा है, तो तब भी ये इलेक्ट्रॉन E1 से E2 में नहीं जाएगा, बल्कि वो उस सूरत में E1 से E2 में जाएगा जब डिफरेंस, यानी वो उस रेडिएशन को एब्जॉर्ब करेगा जिसकी एनर्जी ये डेल्टा E के बराबर होगी। सो दिस इज़ द मैक्स प्लैंक थ्योरी, और दिस एनर्जी पैकेट, यानी जब तक ये इलेक्ट्रॉन उस एनर्जी पैकेट को एब्जॉर्ब नहीं करेगा जिसकी एनर्जी इस डेल्टा ई के बराबर है, तब तक इलेक्ट्रॉन E1 से E2 में नहीं जाएगा। यानी बेशक वो एनर्जी ज़्यादा भी हो, तब भी वो E1 से E2 में नहीं जाएगा, और अगर कम हो फिर तो सवाल ही पैदा नहीं होता। ओके, अगर और इसी तरह अगर एक इलेक्ट्रॉन फॉर एग्ज़ाम्पल E2 में है और E2 से वो जंप करे E1 में, तो फिर वो जो एनर्जी अमिट करेगा वो भी इस डेल्टा E ही के
बराबर होगी. सो दिस इज़ द यू नो एनर्जी पैकेट्स और क्वांटा और फोटोन कॉन्सेप्ट कि किस तरह से ये वर्कआउट करेगा. तो मैक्स प्लैंक ने ये ब्लैक बॉडी एक्सपेरिमेंट के ज़रिए इसको प्रूफ किया और एंड दिस इज़ दी फंडामेंटल इक्वेशन ऑफ क्वांटम मैकेनिक्स इन विच ई इज़ इक्वल टू एच न्यू वेयर ई वी नो दैट क्वांटम ऑफ एनर्जी रेडिएटेड यानी कितना ये एनर्जी का पैकेट रेडिएट हुआ है या इस केस में एब्जॉर्ब हुआ है. न्यू इज़ द फ्रिक्वेंसी ऑफ रेडिएशन. एच जो है दिस इज़ प्लैंक्स कॉन्स्टेंट एंड इट हैज़ वैल्यू ऑफ 6.627 इंटू 10^-27 अर्ग्स. और फेमसली एक्चुअली वी नो दिस वैल्यू विच इज़ 6.627 इंटू 10^-34 जूल सेकेंड. एन इज़ अ पॉजिटिव इंटीजर. ओके I haven't given n here, so n will we can put the value of n e is equal to n h nu like before h before Planck's constant, and it actually represent the orbit number, and it is always a positive integer. By mean of integer we mean that I mean that it will have a whole value, right? Like 1, 2 or 3. Okay. So this is by mean of integer. I mean that this will have a whole value, that is 1, 2, 3. It cannot be like 1.5 or 2.5. So this is the end of today's topic, and we will meet with an other topic in the next lecture, inshallah.